लगातार बुखार, खांसी, सर्दी, कमजोरी या किसी भी स्वास्थ्य समस्या से हैं परेशान या हो आपातकालीन स्थिति में क्रिटिकल केयर की जरूरत, अब फोर्ड हॉस्पिटल पटना में पाएं 50% ऑफ डॉक्टर कंसल्टेशन पर और साथ ही 20% ऑफ सभी लैब टेस्ट और डायग्नोस्टिक्स पर। अनुभवी जनरल फिजिशियन और इंटरनल मेडिसिन स्पेशलिस्ट डॉक्टर जेश प्रसाद, डॉक्टर कुमार अभिषेक से। चाहे हो आपको डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, थायराइड, कमजोरी या कोई अन्य क्रॉनिक बीमारी की समस्या या आपातकालीन स्थिति में क्रिटिकल केयर की जरूरत, फोर्ड हॉस्पिटल के अनुभवी डॉक्टर्स की विशेषज्ञता के साथ पाएं भरोसेमंद और सुरक्षित उपचार और क्रिटिकल केयर की सुविधा। अभी कॉल करें 9798215884 या विजिट करें www.fordhospital.org और बुक करें अपना कंसल्टेशन। ऑफर सीमित समय के लिए। फोर्ड हॉस्पिटल, पटना, फ्यूचर हेल्थ केयर, भरोसे की हर धड़कन।